जय श्री राम दोस्तों। आपने कभी हाईवे पे ट्रक पलटा हुआ देखा है? नहीं देखा है तो हम दिखाते हैं आपको। ये देखिए ट्रक किस तरह से पलटा है। अगर इसके साथ में कोई गाड़ी चल रही होती ना तो गाड़ी का क्या असर होता है ये तो आप सोच ही सकते हैं। और इस चालक का पता नहीं क्या हुआ होगा जो ये गाड़ी चला रहा था, पर ये हाईवे है, इस पे ओवर स्पीड चलाने से ही गाड़ी पलटी होगी, वरना तो ये कौन सी पहाड़ियाँ हैं यहाँ